हेलो दोस्तों, मैं हूँ विशाल और मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप अपने कॉल पर बात कर रहे हो, कॉल पे बात करते वक्त आपको अपना स्पीकर चालू करते हैं, जैसे कि अपने स्पीकर ऑन करते हैं कॉल साउंड का। जैसे हम स्पीकर से बात करते हैं कॉल स्पीकर से चालू करके, तो वो क्या हो रहा है, हमारी आवाज़ जा नहीं पा रही। दोस्तों, आवाज़ ठीक से जा नहीं पा रही, तो उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करें, कैसे सोल्व करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो चलिए दोस्तों, हम बताने वाले हैं दोस्तों आज के इस टॉपिक पे कि हम जब भी कॉल करते हैं तो स्पीकर पे करके बात करते हैं तो आवाज़ ठीक से नहीं आ रही है दोस्तों, ना जा पा रही है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन अपने मोबाइल सेटिंग में चलते हैं। मोबाइल सेटिंग पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन आएगा, ऐप्स पे टाइप करते हैं। टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऐप्स मैनेजमेंट या मेन्यू ऐप्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का स्क्रॉल आपके पास एप्लीकेशन आ जाएगा। आने के बाद में दोस्तों यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में दोस्तों आपको स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फ़ोन का लोगो मिलेगा, आपको फ़ोन का ऑप्शन या अजय भाई, विशाल भैया। जैसे हम फ़ोन पे आते हैं, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर फोर स्टॉप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों स्टोरेज यूज में जाते हैं और यहाँ पे क्लियर कैच कर लेते हैं। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ से हम बैक हो जाते हैं। बैक होने के बाद में दोस्तों आपको अपना मोबाइल के पावर बटन को प्रेस करना है, प्रेस करके रिस्टार्ट या पावर ऑफ कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी एंड सॉल्व हो जाएगी। और इसी के साथ आपको एक बार अपने कॉल करके स्पीकर पे मोबाइल रखकर आपको बात करना है, फिर देखते हैं आपकी ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब जो करना। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो समाप्त होती है।